हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो इस वीडियो में वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द कार्डियक साइकिल और क्या क्या इवेंट्स टेक प्लेस करते हैं ड्यूरिंग दिस साइकिल। सो बेसिकली कार्डियक साइकिल इज द सीक्वेंस ऑफ कोऑर्डिनेटेड इवेंट्स टेकिंग प्लेस इन द हार्ट ड्यूरिंग ईच बीट। तो जो नॉर्मल हार्ट बीट होती है इट इज़ 72 बीट्स पर मिनट, और जो हमारा कार्डियक साइकिल है इट कंप्राइजेज ऑफ 0.8 सेकेंड। जो वन कार्डियक साइकिल होता है वो 0.8 सेकेंड की होती है। तो चलो देखते हैं अब कि कार्डियक साइकिल में क्या क्या इवेंट्स अकर हो रहे हैं। तो बेसिकली पहले एक ओवरव्यू बनाते हैं कार्डियक साइकिल का। तो हमने देखा कि 0.8 सेकेंड की वन कार्डियक साइकिल होती है। तो अब डिवाइड करते हैं अकॉर्डिंग टू द टाइम प्लान। 0.1 सेकेंड, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7 एंड 0.8। तो ये पूरी कार्डियक साइकिल को हमने डिनोट किया है। अब हम देखते हैं कि जैसे हमें पता है कि हार्ट में दो चैम्बर्स होते हैं, एट्रिया एंड वेंट्रिकल। जो वेंट्रिकल होते हैं उनका साइज़ बड़ा होता है और उनकी वॉल थिक होती है। तो जो हमारा कार्डियक साइकिल है, first of all we will depict the contractions and relaxation in the atria. जो हमारा एट्रिया है उसकी जो कॉन्ट्रैक्शन है, कॉन्ट्रैक्शन को हम और एक नाम से डिनोट करते हैं, सिस्टोल। सिस्टोल का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन एंड डायस्टोल का मतलब होता है रिलैक्सेशन। एंड डायस्टोल इज रिलैक्सेशन ऑफ द हार्ट। तो हमने डिनोट किया, जो ये येलो कलर से डिनोट किया है दैट इज़ द एट्रियल सिस्टोल। साइड में बना देते हैं, दिस इज़ द एट्रियल सिस्टोल। और जो बाकी का है 0.7 सेकेंड दैट इज़ द एट्रियल डायस्टोल। और जो ये पोर्शन है ये है हमारा एट्रियल डायस्टोल। अब वेंट्रिकल्स के बारे में देखते हैं। जो वेंट्रिकल्स है दे रिमेन इन पीरियड ऑफ सिस्टोल फॉर 0.3 सेकेंड्स। जो लाइट ब्लू कलर से हमने डिनोट किया है दैट इज़ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल। और जो बाकी बचा 0.5 सेकेंड, इसमें जो हमारे वेंट्रिकल्स हैं दे रिमेन इन अ पीरियड ऑफ डायस्टोल। और ये है हमारा वेंट्रिकुलर डायस्टोल। तो अब हमने देखा कि जो हार्ट है, जो ये वाला फेज़ है वी विल डिनोट इट बाय नंबर 1। इस फेज़ में जो एट्रिया है वो सिस्टोल में है एंड जो वेंट्रिकल्स हैं वो डायस्टोल में है। जो सेकंड फेज़ है कार्डियक साइकिल का वी विल डिनोटेड बाय नंबर 2। इसमें जो एट्रिया है वो डायस्टोल में है एंड जो वेंट्रिकल हैं वो सिस्टोल में है। और एक फेज़ है जिसमें, इसे रेज कर देते हैं, और एक फेज़ है इसमें जो एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों डायस्टोल में है, मतलब पूरा हार्ट एक कंप्लीट डायस्टोल फेज़ में आ चुका है। इसे अब लिख देते हैं, ये वाला फेज़ है कंप्लीट डायस्टोल ऑफ हार्ट। तो अब हम इसको डिनोट करते हैं कि कैसे ये इवेंट्स अकर हो रहे हैं बॉडी में। तो हमने देखा कि जो वन कार्डियक साइकिल है इट कंसिस्ट्स ऑफ वन सिस्टोल एंड वन डायस्टोल सिस्टोल मीन्स कॉन्ट्रैक्शन एंड डायस्टोल मीन्स रिलैक्सेशन। तो अब हम डिवाइड करते हैं द कार्डियक साइकिल इनटू 3 पार्ट्स। फर्स्ट पार्ट में हम डिपिक्ट करेंगे द एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, द एट्रियल सिस्टोल। सेकेंड पार्ट में हम डिवाइड करेंगे वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल। एंड थर्ड पार्ट में हम डिवाइड करेंगे वेंट्रिकुलर डायस्टोल। मतलब इसमें जो एट्रिया है वो भी डायस्टोल में आ जाते हैं, एट्रियल डायस्टोल। इस फेज में दोनों चैम्बर्स ऑफ द हार्ट कम्स इन द फेज ऑफ डायस्टोल दैट इज रिलैक्सेशन।
तो जो एट्रियल सिस्टोल है इसमें जो वेंट्रिकल है वो डायस्टोल में रहते हैं। जो वेंट्रिकुलर सिस्टोल है इसमें जो एट्रिया है वो डायस्टोल में रहते हैं। और जो लास्ट फेज है हमारी, इसमें दोनों वेंट्रिकल्स एंड एट्रिया दोनों डायस्टोल फेज में रहते हैं। तो अब वन बाय वन डिस्कस करते हैं। इसमें कुछ स्टेप्स आते हैं, एक बार स्टेप्स इन्यूमरेट कर देते हैं। एक तो एट्रियल सिस्टोल आया, फिर वेंट्रिकुलर सिस्टोल में कुछ और स्टेप्स हैं, जैसे एक होता है आपका आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। सेकेंड वन इज द रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज, रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज। एंड थर्ड वन इज द स्लो वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज। और जो हमारा वेंट्रिकुलर एंड एट्रियल डायस्टोल कंबाइंड का है, इसमें भी कुछ फेजेस होते हैं। एक होता है आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, सेकेंड वन इज द रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग, एंड थर्ड वन इज द स्लो पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग, स्लो पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग। और इस स्टेज को हम डायस्टेसिस भी कहते हैं, डायस्टेसिस। एंड दिस फेज इज द लॉन्गेस्ट फेज ऑफ द कार्डियक साइकिल। तो अब वन बाय वन डिस्कस करते हैं अबाउट द डिफरेंट फेजेस। तो जो सबसे पहला फेज है हमारा, दैट इज द फेज ऑफ एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। तो बेसिकली हम इस वीडियो में कार्डियक साइकिल पढ़ने के लिए लेफ्ट साइड ऑफ द हार्ट है उस पर ज़्यादा फोकस करेंगे और उसी के थ्रू हम एक्सप्लेन करेंगे। ये है हमारा एट्रिया, दिस इज़ अवर एट्रिया। यहाँ पर हम दिखा देंगे आयोटा, और नीचे की तरफ आएगा हमारा वेंट्रिकल्स, दिस इज़ अवर वेंट्रिकल्स। तो दो टाइप के वॉल्व्स होते हैं, जो लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में यहाँ पर होता है माइट्रल वॉल्व, और लेफ्ट वेंट्रिकल और जब आयोटा की तरफ जाता है इसके बीच में प्रेजेंट होता है यहाँ पर हमारे पास सेमील्यूनर वॉल्व। एक बार डिपिक्ट कर देते हैं, दिस इज अवर सेमील्यूनर वॉल्व एंड दिस इज अवर माइट्रल वॉल्व। तो जो एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन है, इस फेज में क्या होता है, जो हमारे एट्रिया होते हैं दे कम इन अ कॉन्ट्रैक्शन फेज। तो जो पैसिवली, हम आगे जब ये साइकिल कंप्लीट होगी तब आपको ज़्यादा आइडिया लगेगा। तो जो पैसिवली यहाँ पर 80% ब्लड पहले से ही आ गया होता है ड्यूरिंग द एट्रियल एंड वेंट्रिकुलर डायस्टोल। यहाँ पर 80% ब्लड पहले से ही प्रेजेंट है, पर जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो वो फर्दर पुश आउट करेगा लास्ट 20% ऑफ द ब्लड इनटू द वेंट्रिकल, और इस फेज को हम एक्टिव वेंट्रिकुलर फिलिंग भी कहते हैं। दिस फेज इज ऑल्सो नोन एज एक्टिव वेंट्रिकुलर फिलिंग, एक्टिव वेंट्रिकुलर फिलिंग, क्योंकि इसमें जो लास्ट 20% ब्लड बचा था इन द एट्रिया वो भी पंप आउट हो जाता है इनटू द वेंट्रिकल्स। यहाँ से ब्लड आया इनटू द वेंट्रिकल्स, जो बचा था हमारे पास 20% वो आ गया यहाँ पर। तो ये फेज देख लिया हमने। अब जो अगला फेज है, उस फेज में जो सबसे पहले जो ये फेज था, इसमें जो सेमिल्यूनर वॉल्व हैं दे आर क्लोज्ड, क्योंकि इसमें क्या होता है, जो आयोटा में प्रेशर होता है इट इज़ मोर देन द प्रेशर इन वेंट्रिकल। जब आयोटा में प्रेशर ज़्यादा होगा तो जो सेमिल्यूनर वॉल्व है वो क्लोज्ड है, और इस केस में सिर्फ जो माइट्रल वॉल्व है वो ओपन है। अब नेक्स्ट केस देखते हैं। ये था हमारा एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। अब जो हार्ट होता है वो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन फेज में आता है। नाउ द हार्ट कम्स इन द फेज ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। अब जो वेंट्रिकल्स है वो कॉन्ट्रैक्ट करने लग जाते हैं और जो एट्रिया है वो रिलैक्स हो जाता है, और जो एट्रिया है वो डायस्टोल में चला जाता है। इसमें जो पहला फेज होता है इन द वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन इज द आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। ये बेसिकली जो अर्ली डायस्टोल है उसे डिनोट करता है, बेसिकली डिनोट्स द अर्ली डायस्टोल, अर्ली सिस्टोल।
अर्ली सिस्टोल ऑफ द वेंट्रिकल्स, ये बेसिकली डिनोट करता है द अर्ली सिस्टोल ऑफ द वेंट्रिकल। अब हार्ट बना लेते हैं एक बार। ये हमारे एट्रिया, यहाँ पर हमने डिनोट कर दिया आयोटा, ये हमारे वेंट्रिकल्स। तो इस फेज में क्या होता है, जो हमारे माइट्रल वॉल्व्स होते हैं ये क्लोज हो जाते हैं और इसकी वजह से एक हार्ट साउंड आता है जिसे हम कहते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द माइट्रल वॉल्व। अब जो माइट्रल वॉल्व हैं वो क्लोज हैं एंड जो हमारे पास सेमिलुनार वॉल्व हैं वो भी इस स्टेज में क्लोज हैं। तो क्या होता है कि जो ब्लड है वेंट्रिकल में, अब देखते हैं कि जो ब्लड है इन वेंट्रिकल विच केम फ्रॉम द एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन वो सेम है। जो वेंट्रिकल का साइज है, वेंट्रिकल का साइज इज ऑल्सो सेम, पर जो फेज है इट इज़ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। तो मतलब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होंगे, ये हमने वेंट्रिकुलर की मसल्स दिखा दिए, तो ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं। तो एक अंदर वेंट्रिकल्स के अंदर एक प्रेशर जनरेट हो रहा है यहाँ पर। अब ये क्लोज्ड चैम्बर की तरह काम कर रहा है और एक प्रेशर जनरेट होता है 0 से 5 एंड 5 से 80 एंड अभी ये क्लोज्ड चैम्बर की तरह काम कर रहा है। और इस फेज में क्या होता है कि जो हमारे लंग्स हैं इससे हम ब्लड दिखा देते हैं रेड से। इससे ब्लड जो है वो एट्रिया में पोर करते हैं और जो एट्रिया है हमारे पास वो एक टैंक की तरह काम करता है क्योंकि इसका जो माइट्रल वॉल्व है दे आर क्लोज्ड और माइट्रल वॉल्व क्लोज होने की वजह से जो ब्लड है वो पोर नहीं हो सकता, इसलिए यहाँ पर जो ब्लड है वो एक्यूमुलेट होने लग जाता है ड्यूरिंग द होल फेज ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। सो अब अगले स्लाइड में देखते हैं, ये पहला फेज था। अब सेकंड फेज होता है रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज। अब इस फेज में क्या है, ये है हमारे एट्रिया, ये आयोटा, दीज आर द वेंट्रिकल्स और हम सेमिलुनार वॉल्व दिखा देते हैं, दीज आर द सेमिलुनार वॉल्व और ये हमारे माइट्रल वॉल्व। अभी तक ये दोनों क्लोज थे और यहाँ पर प्रेशर जनरेट हो रहा था। तो अब क्या होता है, जब प्रेशर इंक्रीज होने लग जाता है, पिछले केस में 0 से 5 यहाँ पर 80 तक गया था, पर जब ये 81 हुआ प्रेशर तो क्या होता है, यहाँ का जो प्रेशर है वेंट्रिकल्स का इट बिकम्स मोर देन द प्रेशर इन द आयोटा। तो इसकी वजह से जो सेमिलुनार वॉल्व है इट गेट ओपन और जब सेमिलुनार वॉल्व ओपन हुआ तो जो भी यहाँ पर ब्लड स्टोर था वो रैपिडली आयोटा में चला जाता है एंड आयोटा बीइंग इलास्टिक वेसल ये इस ब्लड को एकोमोडेट करती है, इस ब्लड को एकोमोडेट करती है और फिर ब्लड आगे पास हो जाता है। तो जो शुरू में जो प्रेशर इंक्रीज हुआ उसकी वजह से जो ब्लड है वो रैपिडली जाता है इनटू द आयोटा और जो प्रेशर है वो फर्दर इंक्रीज हुआ एंड जो ब्लड है वो रैपिडली पास ऑन टू द आयोटा। तो इस फेज में भी क्या है, हमारे जो माइट्रल वॉल्व हैं दे आर क्लोज्ड, ये माइट्रल वॉल्व हमारा क्लोज्ड है। तो जो लंग्स से ब्लड एक्यूमुलेट हो रहा था इनटू द एट्रिया वो कंटिन्यू करता है। तो बेसिकली होल जो हमारा वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन का जो पूरा फेज है उसमें जो एट्रिया है वो टैंक की तरह काम करता है और यहाँ पर ब्लड स्टोर होने लग जाता है। नाउ वी विल सी द नेक्स्ट, अगला फेज आता है हमारे पास स्लो वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज। स्लो वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज, पिछला था रैपिड क्योंकि प्रेशर इंक्रीज हुआ था इसलिए रैपिडली वो ब्लड को वेंट्रिकल से आयोटा में पुश करता है। नाउ दिस इज द स्लो वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज, दीज आर दी अवर एट्रिया, आयोटा, ये हमारे वेंट्रिकल्स बना दिए। हमारा जो सेमिलुनार वॉल्व है वो ओपन हो गया था एंड जो हमारा माइट्रल वॉल्व है ये तो क्लोज्ड ही है और जो एट्रिया है दीज आर एक्टिंग एज ए टैंक फॉर द ब्लड कमिंग फ्रॉम द लंग्स बना देते हैं यहाँ पर।
ये हमारे लंग्स हैं। यहाँ से जो ब्लड है वो एट्रिया में भरता जा रहा है और यहाँ पर जो ब्लड है वो एक्यूमुलेट हो रहा है। माइट्रल वॉल्व्स आर क्लोज्ड। हमने पिछले में देखा था कि रैपिडली जो सेमिलुनार वॉल्व है वो ओपन हो गए थे और ब्लड प्रेशर इंक्रीज होने की वजह से जब प्रेशर 80 को क्रॉस कर गया, दैट इज जब 81 पहुंच गया, तब सेमिलुनार वॉल्व ओपन हो गए एंड इसकी वजह से जो ब्लड है वो रैपिडली जा रहा था। पर अब स्लो वेंट्रिकुलर रिजेक्शन फेज में प्रेशर डिक्रीज करने लग जाता है विद इन द वेंट्रिकल। जो प्रेशर है इट स्टार्ट्स रिड्यूसिंग ग्रेजुअली और उसकी वजह से जो रैपिडली ब्लड जा रहा था अब वो स्लोली जाता है। तो इसलिए इस फेज को बोलते हैं स्लो वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज। नाउ द नेक्स्ट स्लाइड। अब स्टार्ट होता है हमारे पास कंप्लीट रिलैक्सेशन ऑफ द हार्ट। इस स्टेज में एट्रिया भी डायस्टोल में होते हैं एंड वेंट्रिकल्स भी डायस्टोल में होते हैं। ये हमारा थर्ड फेज। इसमें रिलैक्सेशन ऑफ हार्ट होता है, कंप्लीट रिलैक्सेशन ऑफ हार्ट होता है। तो इसका जो पहला फेज है, अब हार्ट बना लेते हैं। इसमें जो एट्रिया वेंट्रिकल दोनों रिलैक्सेशन फेज में है, दोनों रिलैक्सेशन फेज में है। तो इसमें क्या होता है, जब वेंट्रिकल्स में प्रेशर डिक्रीज होने लग गया था 0 से 5, 80, देन 81 में सेमिलुनार वॉल्व्स ओपन हो गए थे। उसके बाद जब प्रेशर था वो डिक्रीज होने लग गया था, तब क्या एक स्टेज आती है दैट इज नोन एज द आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। इस स्टेज में क्या होता है, जो प्रेशर होता है आयोटा में वो बढ़ जाता है देन द प्रेशर इन द वेंट्रिकल, क्योंकि जो प्रेशर है वेंट्रिकल में वो ड्रॉप हो रहा है। तो उसकी वजह से जो आयोटा का ब्लड है, आयोटा ब्लड ट्राई टू कम बैक इन द वेंट्रिकल्स। तो उससे जो हमारे यहाँ पे सेमिलुनार वॉल्व ओपन थे इट गेट क्लोज्ड। ब्लड की जो बैक फ्लो को प्रिवेंट करने के लिए जो सेमिलुनार वॉल्व थे वो क्लोज हो जाते हैं और जो हमारे माइट्रल वॉल्व्स थे वो तो पहले से ही क्लोज थे। हम इसे लिख देते हैं एक बार। फिर हमारे जो सेमिलुनार वॉल्व हैं, सेमिलुनार वॉल्व इट गेट क्लोज्ड एंड सेमिलुनार वॉल्व की क्लोजर की वजह से एक और एक हार्ट साउंड आती है S2। जब हमारा माइट्रल वॉल्व क्लोज हुआ था ड्यूरिंग द फर्स्ट फेज दैट इज द आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन फेज, तो उसमें पहली साउंड आई थी S1 लब। और अब जब हमारा सेमिलुनार वॉल्व क्लोज हुआ तो उसकी वजह से साउंड आई S2। और जो लंग्स से ब्लड आ रहा था इन दी एट्रिया वो तो कंटिन्यू ही कर रहा है और एट्रिया जो है वो एक टैंक की तरह काम कर रहा है और उस सारे ब्लड को अपने में स्टोर कर रहा है। और ये जो ब्लड है ये धीरे धीरे अब अपना प्रेशर बढ़ा रहा है और ये ट्राई करता है कि जो माइट्रल वॉल्व है उसे ओपन करे। नाउ द नेक्स्ट स्लाइड। इसके बाद एक फेज आता है नोन एज द रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज। वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज। इस फेज में क्या होता है, जो एक्यूमुलेटेड ब्लड था एट्रिया से वो माइट्रल वॉल्व को खोल देता है। बना लेते हैं एक बार। जो यहाँ पर ब्लड एक्यूमुलेटेड था, यहाँ पर ब्लड आ रहा था थ्रू द लंग्स यहाँ पर कॉन्टिन्यूसली पोर कर रही थी ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन एंड ड्यूरिंग द फर्स्ट फेज ऑफ कंप्लीट डायस्टोल ऑफ द हार्ट। ये कंटिन्यूसली यहाँ पे ब्लड पोर कर रही थी, तो ये ओपन हो जाता है और जो भी एक्यूमुलेटेड ब्लड है वो आ जाता है इनटू द वेंट्रिकल्स। इस फेज में भी जैसा कि हम लोग जानते हैं जो सेमिलुनार वॉल्व है दे आर क्लोज्ड। तो रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग की वजह से, रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग की वजह से यहाँ पर ब्लड आ जाता है, रैपिड पैसिव
वेंट्रिकुलर फिलिंग। यहाँ पर कुछ और ब्लड भी प्रेजेंट होता है, उसे हम कहते हैं एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। तो एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम होता है द अमाउंट ऑफ ब्लड दैट इज नॉट एम्प्टीड एट द एंड ऑफ इजेक्शन पीरियड। जब इजेक्शन पीरियड हुआ तो कुछ ब्लड वेंट्रिकल्स में रह जाता है, दैट इज नियरली 60 to 80 ml पर मिनट। जब इजेक्शन हुआ तो सारा का सारा ब्लड वेंट्रिकल्स के थ्रू इजेक्ट नहीं हो पाया इनटू द आयोटा, तो यहाँ पर कुछ ब्लड बच गया, दैट इज डिनोटेड बाय द एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। और इस फेज के थ्रू रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग के थ्रू भी यहाँ पर ब्लड आ गया, जो कि ब्लड स्टोर्ड था इनटू द एट्रिया, वो वेंट्रिकल में फ्लश डाउन हो गया। अब हम देखते हैं कि जो अब प्रेशर वेंट्रिकल में जो प्रेशर है वो कम है देन द प्रेशर इन एट्रिया, तो एट्रिया ने अपना ब्लड पुश कर दिया। तो यहाँ पर कभी कभी एक साउंड आ जाती है S3 इन यंग पीपल। एक्सरसाइज करने के बाद ड्यूरिंग द रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज एक साउंड जनरली आती है S3, पर मेन साउंड हार्ट की 2 ही है, दैट इज S1 एंड S2। S1 आती है ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द बाइकस्पिड वॉल्व, बाइकस्पिड और द माइट्रल वॉल्व, एंड S2 आती है ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द सेमिल्यूनार वॉल्व। अब नेक्स्ट स्लाइड। अब जो लास्ट स्टेप है दैट इज द स्लो पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग। और डायस्टेसिस। जो ये वाला फेज है इट इज द लॉन्गेस्ट फेज, इट इज द लॉन्गेस्ट फेज ऑफ कार्डियक साइकिल। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। अब हार्ट बना देते हैं सिमिलरली। ये हमारा एट्रिया है, यहाँ पर आयोटा है, दीज आर दी वेंट्रिकल। अब जैसे कि हम लोग जानते हैं कि रिलैक्सेशन में है, हमारे पास जो सेमिल्यूनर वॉल्व हैं दे आर क्लोज्ड। अब पिछले स्टेप में हमने देखा कि जो बायकस्पिड माइट्रल वॉल्व है वो ओपन हो गया है, और जो एक्यूमुलेटेड ब्लड था हमारे पास, दिस वाज द एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। हमने पहले भी डिस्कस किया, एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम वो वॉल्यूम है जो कि पूरी तरीके से इजेक्ट नहीं हो पाया इनटू द वेंट्रिकल इनटू द आयोटा ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, और वेंट्रिकल्स में ही रह गया। ये होता है नियरली 60 to 80 ml पर मिनट। और एक टाइप का वॉल्यूम होता है दैट इज द एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। वो होता है अमाउंट ऑफ ब्लड रिमेनिंग इन ईच वेंट्रिकल एट द एंड ऑफ डायस्टोल। और जो एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम होता है इट इज नियरली 130 to 150 ml पर वेंट्रिकल। और जो एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम होता है दैट इज 60 to 80 ml पर वेंट्रिकल। ओके, तो पिछले फेज में यहाँ पर आ गया था रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज से यहाँ पर ब्लड आ गया है। अब जो एक्यूमुलेटेड ब्लड है वो पिछले फेज से वो सारा वेंट्रिकल्स में आ गया है। अब जो वेंट्रिकल्स हैं, अभी तक जो वेंट्रिकल थे वो टैंक की तरह काम कर रहे थे, अब जो वेंट्रिकल हैं वो एक पैसेज की तरह काम करेगा। जो लंग्स से ब्लड तो कंटिन्यू ही है, वो आ ही रहा है। पहले वो यहाँ पर स्टोर हो रहा था क्योंकि जो माइट्रल वॉल्व थे दे वर क्लोज्ड, पर अब माइट्रल वॉल्व्स आर ओपन। अब ये एक पैसेज की तरह काम करता है। जो माइट्रल वॉल्व है अब ये किसी टैंक की तरह नहीं, इट एक्ट एज अ पैसेज और ए सिंपल कंडुइट फॉर द पैसेज ऑफ द ब्लड। ये एक पैसेज की तरह काम करता है और एज ए सिंपल कंडुइट, और इसकी वजह से कुछ और ब्लड आ जाता है जिसे हम कहते हैं, यहाँ पर डिनोट कर देते हैं। और जो ये ब्लड आया इट इज़ ड्यू टू दी स्लो पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज। जो हमारा वेंट्रिकुलर फिलिंग का रैपिड एंड स्लो फेज है उससे कम से कम हमारे पास 80% ब्लड आ जाता है। और फिर इसके बाद साइकिल कंटिन्यू होगी इनटू द एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, जो हमने सबसे पहले डिस्कस किया था। जब एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होगी, एट्रियल सिस्टोल होगा, तो वो लास्ट का जो 20% ब्लड होगा, जो यहाँ पर 20% ब्लड बचा होगा, तो एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा और 20% को वेंट्रिकल्स में डाल देगा। इसे हम पैसिव इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जो हार्ट है, दिस फेज इज नोन पैसिव, क्योंकि जो हार्ट है वो पूरी तरीके से डायस्टोल में है, कोई कॉन्ट्रैक्शन फोर्स नहीं है अभी हार्ट के ऊपर। तो ये था हमारी कार्डियक साइकिल के बारे में।
अब देखते हैं अबाउट द वेरियस हार्ट साउंड जो हमने अभी डिस्कस भी किए पिछली वीडियोज में, पिछली स्लाइड्स में। नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द हार्ट साउंड्स। तो हमने देखना है कि जो हार्ट साउंड है वो कभी भी वॉल्व की ओपन होने पे साउंड नहीं आता है। वॉल्व की ओपन होने पे कभी भी साउंड नहीं आता है। जब भी वॉल्व क्लोज हुआ, जैसे बाइकस्पिड क्लोज हुआ या हमारे पास सेमिलुनार क्लोज हुआ, तब वो साउंड आते हैं। अब देखते हैं, बेसिकली मेन तो टू होते हैं, S1 एंड S2, लब एंड डब। पर हम S3 एंड एक S4 पैथोलॉजिकल साउंड भी होता है। अब हम देखते हैं ये कब आते हैं। तो जो S1 है ये आता है ड्यू टू द, डायरेक्टली लिख देते हैं, ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द माइट्रल वॉल्व या बायकस्पिड वॉल्व इन द, ये होता है लेफ्ट साइड पे होता है। और अगर ट्राइकस्पिड वॉल्व इन द राइट साइड। ओके, तो जो S2 और S2 जो साउंड होती है, इट कम्स ड्यू टू द क्लोजर ऑफ, एक तो हुआ सेमिलुनार वॉल्व, हम उसको आयोटिक वॉल्व भी बोलते हैं, आयोटिक वॉल्व लेफ्ट साइड पर, एंड क्लोजर ऑफ पल्मोनरी वॉल्व ऑन द राइट साइड। जो S3 साउंड होता है हमने पहले भी डिस्कस किया, ये यंग पीपल में आता है। इट इज यूजुअली सीन इन यंग पीपल आफ्टर द एक्सरसाइज। और ये कब आता है? इट कम्स ड्यूरिंग द लास्ट फेज ऑफ द रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग। जो S1 और S2 थे लब एंड डब साउंड्स। जो S4 है ये एक पैथोलॉजिकल कंडीशन होती है जिसमें जो एट्रियम है इट इज पंपिंग अगेंस्ट, एट्रियम इज पंपिंग अगेंस्ट hypertrophied ventricle। ये पैथोलॉजिकल साउंड होती है। अब हम देखते हैं कि बेसिकली इसका मतलब क्या है कि हाइपरट्रोफिड वेंट्रिकल। हम S4 साउंड के केस की बात कर रहे हैं। ये हमारे पास एट्रिया, यहाँ पर है आयोटा, दीज आर अवर वेंट्रिकल्स, यहाँ पर वॉल्व्स हैं, ये बाइकस्पिड वॉल्व है, दिस इज द सेमिलुनार वॉल्व। तो क्या होता है जब जो हमारे वेंट्रिकल्स हैं दे आर हाइपरट्रोफिड, अगर जो वेंट्रिकल्स हैं दे आर हाइपरट्रोफिड तो ये स्टिफ हो जाते हैं। अगर वेंट्रिकल में जो टिश्यू का ग्रोथ ज़्यादा हो गया, दे बिकम हाइपरट्रोफी एंड ये स्टिफ हो जाते हैं। तो इस स्टिफनेस को ओवरकम करने के लिए जो एट्रिया है उसे ज़्यादा प्रेशर एक्सर्ट करना पड़ता है। तो जहाँ पर ये ब्लड पंप कर रहा है एट्रिया, इसे ज़्यादा प्रेशर के साथ एक्सर्ट करना पड़ता है। तो जिसकी वजह से जो एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन है, इसकी वजह से एट्रियल जब कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो ये एक पैथोलॉजिकल साउंड क्रिएट करेगा जो कि है हमारा S4। सो बेसिकली कार्डियक साइकिल में तो इतना ही था। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा।